नमस्कार जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल हेल्दी हमेशा रही में। अपने आप को स्वस्थ रखें यह घरेलू नुस्खे अपनाकर। पेट की समस्या, कब्ज की समस्या, जोड़ों का दर्द और अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से पाएं छुटकारा। पेट की समस्या, यदि आए दिन आपको पेट में दर्द, जलन, एसिडिटी आदि होती है तो यह घरेलू नुस्खा जरूर अपनाएं। सौंफ, सौंठ, सेंधा, नमक, जीरा, अजवाइन को बारीक पीस लें और हर दिन इस मिश्रण का 1 टेबलस्पून 2 से 3 बार भोजन से पहले और बाद में सेवन करें। कब्ज की समस्या, हर दिन सुबह उठकर 2 से 3 गिलास पानी पिएं। यदि आप बहुत पानी पीते हैं और तब भी आपको फायदा नहीं हो रहा है तो 1 गिलास दूध लें। इस दूध में बादाम तेल की 2-3 बूंदें मिला लें और यह दूध आप रात को सोने से पहले पिएं। यदि बादाम का तेल ना मिले तो आप अरंडी के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। जोड़ों में दर्द का घरेलू नुस्खा, अस्कंद, हरड़ और सूरजन को बराबर मात्रा में लेकर और इन सभी को पीसकर पाउडर बना लें। इस पाउडर को दिन में 3 बार लें, आपको बहुत लाभ होगा। बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल कैसे ठीक करें? खाना खाने के साथ लहसुन की 2-3 कलियां चबाएं। करीब 2 महीने में कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित हो जाएगा। डेंगू के घरेलू नुस्खे, बुखार चाहे किसी भी तरह का हो, बुखार से पीड़ित व्यक्ति को 2 इंच लंबा पपीते का पत्ता खाना चाहिए। आप पपीते के पत्ते को पीसकर भी खा सकते हैं या इसे चबाकर भी खा सकते हैं। चिकनगुनिया का घरेलू नुस्खा, यदि आपको चिकनगुनिया हो गया है तो आप थोड़ी मात्रा में कलौंजी ले सकते हैं। इसे खाने से आपको चिकनगुनिया में आराम मिलेगा। बलगम का घरेलू नुस्खा, अगर आपको खांसी या बलगम की शिकायत है तो ठंडी चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं। लिसोड़ा 100 ग्राम, उन्नाब 100 ग्राम, अलसी 100 ग्राम और 30 ग्राम पिपली, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर पाउडर बना लें। 1 चम्मच रोजाना गर्म पानी के साथ खाएं, आराम मिलेगा। घुटनों के दर्द का घरेलू नुस्खा, असली काला गोंद पंसारी की दुकान से 100 ग्राम ले आएं और आधा ग्राम तीनों समय खाएं। 100 ग्राम काला गोंद खत्म होने से पहले आपका घुटनों का दर्द खत्म हो जाएगा। खांसी का घरेलू नुस्खा, पंसारी की दुकान से जोसांदा खरीदें। जोसांदा एक छोटी सी पुड़िया में मिलता है। एक पुड़िया में करीब 5 से 7 कच्ची दवाएं होती हैं, तो आप 5-6 पुड़ियाँ खरीद लें। 1 या 2 गिलास पानी लें और इसमें 1 पुड़िया मिलाकर कुछ देर के लिए रख दें। 5-10 मिनट के बाद इस पानी को उबाल लें और इसे ढक दें। इस पानी में
उबाल आने दें। जब पानी आधा रह जाए तो आप इस पानी को छानकर पी लें और इसमें जो ठोस पदार्थ बच जाएगा उसे फेंकिएगा मत। उसका प्रयोग आप अगले दिन कर सकते हैं। लगातार 6-7 दिनों तक इस नुस्खे को फॉलो करें। आपको खांसी में बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको इस वीडियो में दी गई स्वास्थ्य संबंधी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल हेल्दी हमेशा रहें को लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट भी करें। अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।